भाई मैं ना तुम्हारा हाथ देखकर तुम्हारा भविष्य बता सकता हूँ। क्या सच में? सच में भाई यार, कोई कैसी बात करते हो? Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. और भाई, हाँ भाई, क्या हुआ? भाई मैं ना तुम्हारा हाथ देखकर तुम्हारा भविष्य बता सकता हूँ। क्या सच में? सच में भाई यार, मेरा भी बता दो। अरे हो गया कि नहीं भाई? अरे रुको भाई रुको, थोड़ा इतनी जल्दी क्या कर रहे हो? और भाई हाँ सब बढ़िया। यार आज पहली बार देखा तुमको। हाँ भाई, क्या बताएं, आज पहली बार आ गया, थोड़ा बॉडी सॉरी बनाने। शरीर के लिए बहुत अच्छा है। हाँ सही है, थक गया भाई मैं। Oh no! no. और भाई यहाँ नए आए हो क्या? हाँ नहीं अबे आया था ऐसे ही मुझे। लो थोड़ा पानी दो। no. हेलो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो ज़्यादा शेयर करना।